गाइस ब्लिंकिट से भी सामान आया था इसका, और उसने पहले इसने उठा लिया। देखो ये है, क्या है ये दिखाओ। पुलिस कार। अरे एक मिनट, ये देखो गाइस, ये देखो गाइस दोनों कैसे खेल रहे हैं। गाड़ी से खेल रहे हैं, ये बेचारी कागज से खेल रही है। वो भी, ये भी इसने ले लिया। ये देखो फेंक दिया। ये गाइस हम मानोगे नहीं, ऐसी बहुत सारी कार्स है इसके पास, तो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगा।